ऐड करनी है मुझे, स्लो मोशन यहाँ पे भी लगाना है। इसको भी यहाँ से कुछ लाना है, इस पे क्लिक करना है। प्रोफेशनल एडिटिंग सीखना चाहते हो, अगले कैंसिलेशन का ऑप्शन है, देखो जितना चाहो अपने हिसाब से सेट कर सकते ज़्यादातर एडिटर्स नहीं बताते। हो। इसमें आ जाना है, इसको पीछे कर दे। आज मैं तुम्हें सब कुछ फ्री में सिखाऊंगा, अपना बैकग्राउंड ग्राफ लगा लेना है सिलेक्ट, कोई भी जैसे एलिमेशन, साउंड इफेक्ट, बैकग्राउंड चेंज और की फ्रेमिंग, ग्राफ्स। कोई भी कलर ले सकते हो आप, टेक्सचर कोई भी लगा सकते हो आप। की फ्रेम लगा लेना है, यहाँ पे कर देना है, इसको ऐसे नीचे कर देना है, आपका टेक्स्ट बन के रेडी है। पता मैं कब एडिटिंग सीख पाऊंगा, कब एडिटिंग कर पाऊंगा। इसको अपने अकॉर्डिंग कर लेना है, वो कलर कर लेना है। सकते हो आप, मैं तो ये यूज करता हूँ डोली क्लासिक। फिर मैंने अचानक से काम करना स्टार्ट कर दिया। तो छोटा कर देता हूँ। एक स्टैंड था, एक आईफोन 13 प्रो मैक्स था, बड़े वाली लाइट थी। अगर आप सच में एक प्रोफेशनल एडिटिंग सीखना चाहते हो, अगले कुछ मिनट में मैं आपकी पूरी एडिटिंग जर्नी बदल सकता हूँ। इस वीडियो को स्किप मत करना, क्योंकि आज मैं वो चीज़ें बताने वाला हूँ जो ज़्यादातर एडिटर्स नहीं बताते। अब आपको महंगे एडिटिंग कलर्स खरीदने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आज मैं तुम्हें सब कुछ फ्री में सिखाऊंगा, जैसे एलिमेशन, साउंड इफेक्ट, बैकग्राउंड चेंज और की फ्रेमिंग, ग्राफ्स और इफ़ेक्ट्स, बहुत चीज़ें। मतलब आज मैं सब कुछ तुम्हें फ्री में सिखाऊंगा। ज़्यादातर वीडियो वायरल ना होने की वजह यही होती है कि एडिटिंग अच्छी नहीं होती। आपका कंटेंट तो अच्छा होता है, लेकिन आपकी एडिटिंग जो है वो अच्छी नहीं होती है। मैं भी सपने देखता था एडिटिंग करने का, ये सोचता था मैं कब एडिटिंग सीख पाऊँगा, कब एडिटिंग कर पाऊँगा, कितना टाइम लगेगा मुझे, मतलब मैं सीखूँ अभी या नहीं, यही सब सोचता था मैं, दिन भर यही सोचता था। लेकिन एक दिन मैंने सोचना बंद कर दिया। फिर मैंने अचानक से काम करना स्टार्ट कर दिया, सोचने को साइड में रख के मैंने काम करना स्टार्ट कर दिया। और मैंने एडिटिंग पे पूरी 3 साल मेहनत की, बहुत ही अच्छे से। मैंने दिन रात एक कर दिया, मैं लगा रहा। मैंने टाइम नहीं देखा। मैंने सोचा था मुझे एडिटर बनना है तो बनना है, उसके लिए चाहे कुछ भी करना पड़े। और आज मैं बहुत अच्छी एडिटिंग कर लेता हूँ। और स्टार्टिंग में मेरे पास एक स्टैंड था, एक आईफोन 13 प्रो मैक्स था और एक बड़े वाली लाइट थी और डिजिटेक के माइक थे। यही सब मैंने पहले परचेस किया। फिर मैंने वीडियोस बनाना स्टार्ट नहीं किया। मैंने सोचा नहीं, मैं एक पीसी भी लूँगा और मैं फिर वीडियोस बनाऊँगा, उसी में एडिटिंग क्या करूँगा, क्योंकि फ़ोन से मुझे अच्छा नहीं लगता था। फ़ोन से भी कर लेता हूँ, लेकिन मुझे फ़ोन से अच्छा नहीं लगता था। मैंने सोचा कि पीसी लेके उसके बाद वीडियोस बनाना स्टार्ट करूँगा, लेकिन ये सोच मेरी बहुत गलत थी। मैं अजय आज इस पे बहुत पछतावा है कि मुझे बहुत पहले कर देनी चाहिए थी। जब मैं एडिटिंग सीख रहा था, मुझे जब भी वीडियोस बनाना स्टार्ट कर देना चाहिए था, ऐसे सोचना नहीं चाहिए था। आप भी अगर इसी तरह सोचते हो तो मत सोचना, सीधा वीडियोस बनाओ और अपलोड करो। कुछ भी बोल के कुछ भी, आज हिम्मत आएगी तुम में, उस वीडियो से बोलना सीखोगे आप कैमरे के आगे। सबसे पहले वीपीएन को कनेक्ट कर लेना है, मैंने ऑलरेडी करके रखा है। फिर इसको ऐसे बैक कर देना है, फिर कैपकट में आ जाना है, न्यू वीडियो पे क्लिक करना है। यहाँ पे कोई भी वीडियो ले सकते हो आप लोग, कोई भी। स्प्लिट का ऑप्शन दिखेगा आपको, ये वीडियो डिलीट करना चाहता हो तो स्प्लिट का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके यहाँ से इसको डिलीट कर देना है, हो गई। फिर वीडियो पे क्लिक करना है, मुझे इस वीडियो पे स्लो मोशन लगाना है, यहाँ पे स्प्लिट कर लेना है। फिर स्पीड में आ जाना है, इस पर क्लिक करना है। फिर ग्रो पे क्लिक करना है, फिर कस्टम पे क्लिक करना है, इसको ऐसे आ जाना है। जैसा कि मुझे यहाँ बालों में हाथ निकालो, मुझे यहाँ पे स्लो मोशन लगाना है, तो यहाँ पे एक बीट ऐड कर लेनी है। फिर इसको ऐसे नीचे खींच देना है, देखो एक बीट यहाँ पे ऐड करनी है मुझे, स्लो मोशन यहाँ पे भी लगाना है। इसको भी यहाँ से ऐसे नीचे खींच दूंगा, थोड़ा यहाँ पे लगा लेता है।
ऐसे क्लिक कर लेना है, फिर इसको सेव कर लेते हैं। देखो हमारा स्लो मोशन रेडी है। जहाँ पे स्लो मोशन लगाया था मुझे वहाँ पे एक इफेक्ट लगाना है। ऐसे स्प्लिट कर लेना है, फिर वीडियो पे क्लिक करना है, इफेक्ट में आ जाना है, वीडियो इफेक्ट्स इस पे आ जाना है। मुझे यहाँ पे कुछ इस तरीके का इफेक्ट लगा लेना है। कोई भी इफेक्ट लगा सकते हो तुम लोग, जौन सा अच्छा लगे तुम्हें वो वाला लगा सकते हो। मुझे अच्छा लगा, मैं लगाऊंगा। फिर इसको ऐसे कर लेना। एक इफेक्ट में यहाँ लगाऊंगा जहाँ कैमरे की तरफ को देख रहा हूँ, तो इसको हटा देंगे। अब क्लिक करना है, एनिमेशन पे आ जाना है, इस पे क्लिक करना है। देखो कोई भी लगा सकते हो आप। मुझे अच्छा लग रहा है, मैं लगाऊंगा। ये वाला अच्छा, कुछ कर लेते हैं। और स्टार्टिंग में मुझे ब्लर लगाना है, तो मैं वीडियो पे क्लिक करूंगा, फिर इफेक्ट्स में आ जाऊंगा, फिर वीडियो इफेक्ट्स पे क्लिक करूंगा। ये रहा हेलो ब्लर पे। इसको अपने हिसाब से सेट कर लेना है, जितना ब्लर आप लोगों को लगाना है अपने अकॉर्डिंग कर लेना है। इसको स्पीड भी अपने हिसाब से कर लेनी है। ये देखो अब यहाँ पे एक इफेक्ट यहाँ पे लगाऊंगा ताकि थोड़ा अच्छा दिख सके। और ये देखो अब कितनी अच्छी लग रही है वीडियो। चलिए यहाँ से अगर आपको कोई भी पार्ट वीडियो का ऐड करना हो दूसरा, तो यहाँ प्लस पे क्लिक करना है और कोई भी वीडियो आप ऐड कर सकते हो इसमें, कोई भी। जैसे मुझे वीडियो करनी है, एक वीडियो ऐड कर लेता हूँ मैं। ऐड पे क्लिक करना है। देखो इसकी वॉल्यूम ऑलरेडी कम है, अगर आपको ज़्यादा करनी है तो बढ़ा सकते हो अपने अकॉर्डिंग, जितना भी आपको सही लगे। मुझे इसको 300 करना है। देखो 302। देखो इसके साउंड सुनो। अभी इसमें देखो एक कैसा आ रहा है आवाज। तो वीडियो पे क्लिक करना है, वॉल्यूम में आ जाना है, फिर इसको नॉइस कैंसलेशन का ऑप्शन है। देखो अब आवाज, अब सुनो। फिर क्रॉप में आ जाना है। आप इसको जितना चाहो अपने हिसाब से सेट कर सकते हो क्रॉपिंग में। जैसे मुझे इतना रखना है, इसको सेव कर लेता हूँ। देखो फिर इस पे क्लिक करना है वीडियो पे। फिर ये डुप्लीकेट का ऑप्शन दिख रहा होगा आपको। अगर यही वीडियो का डुप्लीकेट करना हो तो इस पे क्लिक करना डुप्लीकेट पे। ये देखो आपका 2 वीडियो बन जाएगा। और अगर आपको अपनी वीडियो के नीचे ही ये वीडियो लेके आनी हो, डुप्लीकेट को इसके नीचे लेके आनी हो, तो वीडियो पे क्लिक करो और ओवरले पे क्लिक करो। देखो नीचे आ गई। और अगर आपको इसकी वीडियो के पीछे कोई भी बैकग्राउंड लगाना हो, कोई भी, तो यहाँ पे तो ओवरले पे क्लिक करेंगे। ऐड ओवरले पे क्लिक करके कोई भी बैकग्राउंड ले सकते हो आप। जैसा कि मेरा ये वाला बैकग्राउंड है, इसको ऐसे यहाँ पे आ जाना है, लेयर्स में आ जाना है, इसको पीछे कर देना है। जैसे मैं बैकग्राउंड लेके आ गया, उसको मैंने पीछे कर दिया। अब इस पे वीडियो पे क्लिक करना है और बिजी रिमूव में आ जाना है मेरा। इस पे क्लिक करना, फिर ऑटो
रिमूव क्लिक करना, देखो ये हो गया। अब हमें अपना बैकग्राउंड सेट कर लेना है अपने अकॉर्डिंग। देखो ये बैकग्राउंड लग गया इसके पीछे। आप चाहते हो थोड़ा बैकग्राउंड और अच्छा करना तो इसको थोड़ा जूम कर लेना है इससे। तो जहाँ पे पहले था वही इसको सेट कर देना है ऐसे। देखो फिर ग्राफ्स में आ जाना है, कोई भी ग्राफ लगा लेना है, सिलेक्ट कोई भी। देखो अब देखो अच्छा लग रहा है ना ऐसे। टेक्स्ट ऐड करना हो तो टेक्स्ट में आ जाना है, ऐड टेक्स्ट। तो यहाँ पे मैं साइड, फिर फॉन्ट में आ जाना है, कोई भी फॉन्ट सिलेक्ट कर लेना है। फिर स्टाइल में आ जाना है, यहाँ पे कोई भी कलर ले सकते हो आप, मुझे येलो लेना है जैसा कि। फिर एलिमेशन में आ जाना है, यहाँ आप इसको देखो एलिमेशन है यहाँ पे बहुत अच्छे अच्छे, कोई भी लगा सकते हो आप। देखो इसको भी अपने कोडिंग सेट कर लेना है। और अच्छा करना चाहते हैं तो ऐसे जहाँ पे शुरू होगा यहाँ से एक की फ्रेम लगा लेना है यहाँ पे, और इसको ऐसे कर देना है। फिर इसको ऐसे कर देना है साइड में, फिर इसको ऐसे नीचे कर देना है। देखो आपका टैक्स बन के रेडी है। स्टिकर, अगर आपको कोई भी स्टिकर लगाना हो तो इसमें आ जाना, कोई भी जैसे मुझे कैमरे का लगाना है तो मैं यहाँ कैमरा सर्च करूँगा। देखो इसको अपने अकॉर्डिंग कर लेना है। फिर एडजस्ट में आ जाना है, इस पर क्लिक करना है और आप अपनी वीडियो को यहाँ से एडिट कर सकते हो। जैसा देखो चेंज हो रहा है बैकग्राउंड भी। मेरा कलर्स में आ जाना है, अपने हिसाब से जो सा आपको कलर चाहिए वो कलर कर लेना है। देखो पीछे चेंज हो रहा है कलर, देखो। फिर वीडियो पे क्लिक करना है, फिर टॉर्च पे आ जाना है, इस पे क्लिक करना है, फेस में आ जाना है। फिर यहाँ से आप अपना फेस क्लियर कर सकते हो बहुत अच्छे से, कोई सा भी। देखो कोई भी यूज कर सकते हो आप, मैं तो ये यूज करता हूँ डोली क्लासिक। देखो आपका फेस स्मूथ हो गया, पूरा क्लियर है। मतलब इसको अपने कोडिंग सेट कर लेना है, इतना ज़्यादा आपको क्लियर करना हो तो इतना बढ़ा लेना है। जैसा मैं इसको 40 रखने वाला हूँ। फिर यहाँ पे बैकग्राउंड में आ जाना है और इसको छोटा कर देता हूँ। देखो इसमें बैकग्राउंड में आ जाना है और आपको अगर ब्लर, देखो इस तरीके से इमेज में आ जाना है। अगर आपको कोई भी इमेज लगानी हो, देखो तो इमेज पे क्लिक करना है, लग गई। फिर कलर में आ जाना है, अगर आपको कोई भी कलर बैकग्राउंड में लगाना हो तो यहाँ पे येलो, बहुत सारे कलर से, ब्लैक, वाइट, ग्रीन, रेड, बहुत सारे कोई भी लगा सकते हो आप अपने अकॉर्डिंग। ऑडियो में आ जाना है, अगर आपको कोई भी साउंड इफेक्ट लगाना हो तो यहाँ पे सर्च कर लेना है। जैसे मैं लगाने वाला हूँ क्लिक, तो यहाँ पे बहुत सारे आएंगे, जो सा आपको अच्छा लगे वो लगा लेना है। जैसे मुझे अच्छा लगा, प्लस पे क्लिक करके इसको ऐड कर लेना है, क्लिक। देखो देखो जैसा कि जब साउंड ये बजेगा तो मुझे यहाँ पे एक इफेक्ट लगा लेना है, तो इस पे क्लिक कर लेना है, कोई भी इफेक्ट लगा लेना है।
देखो